ये इसमें इंक्रीज हो जाएगा, इसमें इंक्रीज कर देगा। पॉइंट क्लियर हो गया? अच्छा मुझे ये बताइए, जब यहाँ पे आपने वीनस रिटर्न इंक्रीज किया था, वीनस रिटर्न टू द राइट हार्ट इंक्रीज किया, उसके बाद क्या लिखा था आपने? एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम लिखा था ना। तो बताइए यहाँ पे क्या लिखेंगे आप? ये एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम कहाँ का लिखा था आपने? राइट हार्ट का। तो बताइए यहाँ पे लेफ्ट हार्ट का अब क्या लिखेंगे? एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम ऑफ द लेफ्ट हार्ट विल डिक्रीज। लिखिए नंबर 7, जब वीनस रिटर्न कम होगा ड्यूरिंग इंस्पायरेशन तो एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम ऑफ लेफ्ट वेंट्रिकल विल डिक्रीज। अच्छा डिक्रीज कहां से करेगा? 140 से। ये इंक्रीज किया था, कहां से इंक्रीज किया था? 140 से 160 पे चला गया था ना। और जब ये आपका डिक्रीज करे तो कहां से डिक्रीज है? 140 से। तो डिक्रीज करके कहां पे आ जाएगा? 120 पे। देखिए बुक्स लिखने पर डिक्रीज करेगा, कितना डिक्रीज करेगा वो बुक्स नहीं लिखनी चाहिए। मैं आपको वैल्यू से इसलिए लिखाऊंगा, मैंने मैसेज कन्वे करना आगे, ठीक है। तो विल डिक्रीज अप टू 120 ml एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम, ठीक है। तो इसका मतलब ड्यूरिंग, अब और से देखिए, ड्यूरिंग इंस्पायरेशन एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम ऑफ द राइट हार्ट विल बी 160 ml और एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम ऑफ द लेफ्ट हार्ट विल बी 120 ml। कितना डिफरेंस है? 40 ml का डिफरेंस है ना, 40 ml का डिफरेंस। हम सोचें, मैं जस्ट ये डायग्राम समझा दूंगा, लिखूंगा, मैं दिखाऊंगा आपके अपने टाइम पे आके, क्योंकि मैंने ये जब अभी डायग्राम इरेज करें क्योंकि बाकी पॉइंट्स मैंने यहाँ लिखने। अब वो एक लम्हे के लिए सोचें, अगर एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम यहाँ का हो 160 और वहाँ का ड्रॉप करके कहाँ कितना आ गया? एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम ड्रॉप करके कहाँ पे आ गया? 120 ml। ये कि ड्यूरिंग इंस्पायरेशन एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम यहाँ का 160 ml और ड्यूरिंग इंस्पायरेशन एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम 120 ml। देखिए अभी आप इंस्पायरेशन की बात कर रहे हैं, आप इंस्पायरेशन पॉइंट क्लियर हो कि अभी इंस्पायरेशन पे इसका भी एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम आपके सामने, इसका भी एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम आपके सामने। और आप जानते हैं इंस्पायरेशन के दौरान 4 कार्डियक साइकिल्स तो आप यहाँ नहीं आएंगे। तो मुझे बताइए, जब इतना वॉल्यूम यहाँ पे 120 या 160 40 डिफरेंस है ना, तो मुझे बताएं जब ये वेंट्रिकल कॉन्टैक्ट करेंगे दोनों वेंट्रिकल, तो पहले वेंट्रिकल कौन सा होगा? एम्प्टी होगा, जहाँ ब्लड कम है। और देर किसको लगेगी एम्प्टी होने में? जहाँ ब्लड ज़्यादा है। तो मुझे बताइए जब इंस्पायरेशन के दौरान आपकी कार्डिक साइकिल आएगी तो बताएं कौन सा वेंट्रिकल पहले एम्प्टी होगा? लेफ्ट वेंट्रिकल, ठीक है। लेफ्ट वेंट्रिकल पहले एम्प्टी होगा क्योंकि ब्लड वॉल्यूम कम है और ये इसको एम्प्टी होने में थोड़ा टाइम लगेगा, यहाँ ब्लड वॉल्यूम ज़्यादा है। अब मुझे बताइए जब ये एम्प्टी पहले होगा तो फिर ये वेल्व भी पहले क्रॉस करेगा ना, ये एम्प्टी बाद में होगा, ये वेल्व भी बाद में क्रॉस करेगा। तो मुझे बताइए एओर्टिक और पल्मोनिक वेल्व की क्लोजर से कौन सी साउंड सुनाई देती है? S2। तो मुझे बताइए अगर इन दोनों वेल्व की क्लोजर से S2 आती है और आप जानते हैं S2 के 2 कंपोनेंट्स हैं, एओर्टिक एंड पल्मोनिक, तो बताएं फिर इंस्पायरेशन के दौरान पहले कौन सा कंपोनेंट आएगा S2 का? एओर्टिक, फिर बाद में कौन सा आएगा? पल्मोनिक। इसी को स्प्लिटिंग ऑफ S2 कहते हैं। इसी को क्या कहते हैं? फिजियोलॉजिकल स्प्लिटिंग ऑफ S2। इसी को क्या कहते हैं? फिजियोलॉजिकल स्प्लिटिंग ऑफ S2। तो मुझे बताइए ये फिजियोलॉजिकल स्प्लिटिंग ऑफ S2 ड्यूरिंग इंस्पायरेशन हो या ड्यूरिंग एक्सपायरेशन हो? ड्यूरिंग इंस्पायरेशन। बात समझ आ गई ना आपको? ये बाद में लिखूंगा, अब डायग्राम इरेज करने जाओ। तो इसका मतलब ड्यूरिंग इंस्पायरेशन यहाँ का एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम 160 ml है और वहाँ का एंड डायस्टोलिक 120 ml है। और ड्यूरिंग इंस्पायरेशन जो 4 to 5 कार्डियक साइकिल्स आएंगे उसमें ये आपका वेंट्रिकल पहले एम्प्टी करेगा, ये वेल्व पहले क्लोज होगा, और ये वेंट्रिकल बाद में एम्प्टी करेगा और ये वेल्व बाद में क्लोज होगा। तो इसीलिए S2 हार्ट साउंड के जो एओर्टिक कंपोनेंट पहले ऑस्कल्टेट होगा और उसके बाद इसका पल्मोनिक कंपोनेंट ऑस्कल्टेट होगा। इसी को आप लेबल करेंगे फिजियोलॉजिकल स्प्लिटिंग ऑफ S2। याद है क्या आपको? जब मैं ये सेंटेंस लिखाऊंगा तो समझ में आ जाएगी ना आपको। अब इसको इरेज करके बाकी पॉइंट्स यहाँ लिखेंगे। और देखिए इसके अगेंस्ट यहाँ पे सेंटेंस क्या लिखेंगे? इसके अगेंस्ट वहाँ पे सेंटेंस क्या लिखेंगे जी? इसके अगेंस्ट वहाँ पे सेंटेंस क्या लिखेंगे? ड्यूरिंग एक्सपायरेशन एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम ऑफ लेफ्ट वेंट्रिकल विल इंक्रीज अप टू, लिख लीजिए, अप टू 140 ml। देखिए ये 120 से इंक्रीज से 140 पे चला जाएगा। अब गौर से देखें, एक्सपायरेशन के दौरान जो एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम राइट हार्ट का और एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम लेफ्ट हार्ट का सेम है या डिफरेंट है?
और यहाँ पे क्या, ये डिफरेंट है। देखिए ड्यूरिंग इंस्पायरेशन एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम ऑफ राइट वेंट्रिकल 160 ml और एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम ऑफ द लेफ्ट वेंट्रिकल इज 120 ml, जबकि एक्सपायरेशन के दौरान दोनों का एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम सेम 140 ml यहाँ पे 140 ml यहाँ पे। ये चीज़ क्लियर होगी आपको? तो नेक्स्ट सेंटेंस लिखिए। हाँ बताए, देखिए नेक्स्ट सेंटेंस क्या लिखेंगे आप? अब सब बेसिक नॉलेज आपके सामने आ चुके हैं कि ड्यूरिंग इंस्पायरेशन एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम राइट और लेफ्ट हार्ट आपके सामने, ड्यूरिंग एक्सपायरेशन राइट हार्ट और लेफ्ट हार्ट का एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम आपके सामने। तो क्या लिखेंगे आप यहाँ पे? ड्यूरिंग इंस्पायरेशन क्या होगा? अब इस नॉलेज के बेस पे नेक्स्ट पॉइंट क्या डिराइव करेंगे, क्या लिखेंगे? ड्यूरिंग इंस्पायरेशन स्प्रेडिंग ऑफ S2 विल बी कॉमनली सीन। लिख लीजिए फर्स्ट पॉइंट, ड्यूरिंग इंस्पायरेशन स्प्रेडिंग ऑफ S2 विल बी कॉमन। और इसको आप कहते हैं यूजुअल फिजियोलॉजिकल स्प्लिटिंग, इसको आप यूजुअल फिजियोलॉजिकल स्प्लिटिंग कहते हैं, इन विच A2 कंपोनेंट ऑफ S2 विल कम फर्स्ट देन पल्मोनरी कंपोनेंट। लिख लीजिए आप A2 बिफोर E2। देखिए 2 से मुराद क्या है? S2 हार्ट साउंड। S2 हार्ट साउंड के दो कंपोनेंट्स हैं, एओर्टिक कंपोनेंट एंड पल्मोनरी कंपोनेंट। ठीक है, जो एओर्टिक कंपोनेंट उसके नाम के साथ आप A2 लगाएंगे, पल्मोनरी कंपोनेंट के नाम से P2 लगाएंगे। A से मुराद एओर्टिक, P से मुराद पल्मोनरी, 2 से मुराद सेकंड हार्ट साउंड। ठीक है, और वहां पे क्या होगा? स्प्लिटिंग ऑफ S2 विल डिसअपीयर। स्प्लिटिंग ऑफ S2 विल डिसअपीयर। स्प्लिटिंग ऑफ S2 विल डिसअपीयर। ठीक है, और आपसे कहा जाए यूजुअल स्प्लिटिंग से मुराद क्या है? हाँ बताएंगे, यूजुअल स्प्लिटिंग विल बी सीन ड्यूरिंग इंस्पायरेशन इन विच A2 कंपोनेंट ऑफ S2 विल कम फर्स्ट देन P2 कंपोनेंट ऑफ S2 दैट विल डिसअपीयर ड्यूरिंग एक्सपायरेशन, जो एक्सपायरेशन दौरान डिसअपीयर हो जाए। ठीक है, नेक्स्ट अब मुझे बताइए कि आपने ये नोट किया इंस्पायरेशन के दौरान आपका वीनस रिटर्न टू द लेफ्ट हार्ट क्या होगा? डिक्रीज होगा ना। और जब इंस्पायरेशन के दौरान वीनस रिटर्न टू द लेफ्ट हार्ट डिक्रीज करिए, बताएं लेफ्ट हार्ट का कार्डिक आउटपुट क्या होगा? तो देखिए नेक्स्ट, बल्कि पॉइंट नंबर 8 है, पॉइंट नंबर 9, कार्डिक आउटपुट ऑफ लेफ्ट हार्ट विल डिक्रीज। और इसमें क्या होगा? कार्डिक आउटपुट ऑफ लेफ्ट हार्ट विल इंक्रीज। ड्यूरिंग इंस्पायरेशन कार्डिक आउटपुट ऑफ लेफ्ट हार्ट विल डिक्रीज, क्योंकि इंस्पायरेशन के दौरान वीनस रिटर्न टू द लेफ्ट हार्ट डिक्रीज हुआ था ना, तो इसका कार्डिक आउटपुट भी डिक्रीज करेगा, और एक्सपायरेशन के दौरान वो इंक्रीज कर जाएगा। हम मुझे बताइए जब भी लेफ्ट हार्ट का कार्डिक आउटपुट डिक्रीज करे तो उसका आउटकम क्या आता है? जब भी लेफ्ट हार्ट का कार्डिक आउटपुट डिक्रीज करे तो उसका आउटकम क्या आएगा? कार्डिक आउटपुट ऑफ लेफ्ट हार्ट विल डिक्रीज। तो जब डिक्रीज करे तो उसका आउटकम क्या होगा? उसका आउटकम क्या है? एक्टिवेशन ऑफ बैरो रिसेप्टर रिफ्लेक्स। लिखिए एक्टिवेशन ऑफ बैरो रिसेप्टर रिफ्लेक्स। बैरो रिसेप्टर रिफ्लेक्स एक्टिवेट हो जाएगी। जबकि एक्सपायरेशन में क्या होगा? बैरो रिसेप्टर रिफ्लेक्स क्या होगी? इनहिबिट। इसका ऑपोजिट लिखना है ना आपने, क्योंकि कार्डिक आउटपुट जब इंक्रीज करेगा तो फिर बैरो रिसेप्टर रिफ्लेक्स इनहिबिट हो जाती है। और आप जानते हैं जब भी बैरो रिसेप्टर रिफ्लेक्स एक्टिवेट होता है उसका आउटकम क्या होता है? इंक्रीज इन सिम्पैथेटिक डिस्चार्ज। नंबर 11, इंक्रीज इन सिम्पैथेटिक डिस्चार्ज।
सिंपैथेटिक डिस्चार्ज, तो सिंपैथेटिक डिस्चार्ज इंक्रीज होगा। तो इसका मतलब ड्यूरिंग इंस्पायरेशन आपकी बॉडी में फॉर टाइमिंग क्या होगा, सिंपैथेटिक डिस्चार्ज इंक्रीज होगा, और एक्सपायरेशन के दौरान क्या होगा, डिक्रीज इन सिंपैथेटिक डिस्चार्ज। तो मुझे बताइए जब आपकी बॉडी में सिंपैथेटिक डिस्चार्ज इंक्रीज होगा तो उससे हार्ट रेट क्या होगा, इंक्रीज। नंबर 12, इंक्रीज इन हार्ट रेट, और एक्सपायरेशन के दौरान क्या हार्ट रेट विल डिक्रीज, डिक्रीज इन हार्ट रेट। तो इसका मतलब जब आप इंस्पायरेशन करेंगे तो हार्ट रेट इंक्रीज हो जाएगा, और एक्सपायरेशन करें तो हार्ट रेट डिक्रीज होगा। इसे क्या कहेंगे, इसी को आप फिजियोलॉजिकल एरिथमिया कहते हैं, लिख लीजिए। इसी को फिजियोलॉजिकल साइनस एरिथमिया कहते हैं, लिख लीजिए। तो इंक्रीज इन हार्ट रेट ड्यूरिंग इंस्पायरेशन, डिक्रीज इन हार्ट रेट ड्यूरिंग एक्सपायरेशन इज विल बी लेबल्ड एज फिजियोलॉजिकल साइनस एरिथमिया। तो इसका मतलब एरिथमिया कैन बी फिजियोलॉजिकल, एरिथमिया कैन बी पैथोलॉजिकल। अगर आपसे बात कीजिए फिजियोलॉजिकल साइनस एरिथमिया तो समझ में आ गया आपको, ये कि जब आप सांस लेंगे, इंस्पायरेशन कर रहे हो, उस टाइम हार्ट रेट थोड़ा इंक्रीज होगा, और जब आप सांस निकाल रहे होंगे, एक्सपायरेशन कर रहे होंगे, उस टाइम आपका रेस्पिरेटरी रेट थोड़ा सा डिक्रीज होगा। इसी को आप नॉर्मल फिजियोलॉजिकल साइनस एरिथमिया कहते हैं। ये भी चीज़ क्लियर हो गया आपको। नेक्स्ट नंबर 13। अच्छा मुझे बताएं, ये अगर आपका राइट हार्ट है, राइट हार्ट है, देखिए कभी पाइप से पानी निकलते हुए देखा हो आपने, पाइप का एक डायमीटर होता है ना, उस डायमीटर को अगर आप थोड़ा नैरो डाउन कर दें तो जो फ्लो ऑफ वाटर होता है वो नॉर्मल होता है या नॉर्मल हो जाता है, उस दौरान शोर की आवाज़ सुनाई देती है, सुनाई देती है ना। यानी कि अगर आप डायमीटर ऑफ पाइप को थोड़ा कम कर दें, फ्लो वही रहे, तो प्रेशर से जब वाटर यहाँ से निकलेगा तो क्या होगा, आवाज़ क्रिएट करेगा। ये अगर आप ऐसे करें, डायमीटर पाइप का नॉर्मल है लेकिन उसमें फ्लो बढ़ा दें आप, तो भी तो आवाज़ आएगी ना। ठीक है, अब गौर से देखिए, ये आपका राइट हार्ट है, राइट हार्ट में ये पल्मोनिक वेल्व है, ये ट्राइकस्पिड वेल्व और ये पल्मोनिक वेल्व है। ठीक है, अब मुझे बताएं अगर ये वेल्व नैरो हो जाए, ये वेल्व अगर नैरो हो जाए, तो जब यहाँ से ब्लड ज़्यादा गुजरेगा तो बताएं आवाज़ ज़्यादा होगी कम होगी। इसको आप कहेंगे ट्राइकस्पिड स्टीनोसिस, इसे कहेंगे माइट्रोस्टीनोसिस। तो मुझे बताइए जब यहाँ से जब इन वेल्व को स्टीनोस कर दें और यहाँ से ज़्यादा ब्लड को गुजारने की कोशिश करें तो वो आवाज़ पैदा करेगा ना, एबनॉर्मल, तो उसको मरमर कहेंगे ना। तो ये जो मरमर्स होंगी ये किस हार्ट से आ रही होंगी, राइट हार्ट से या लेफ्ट हार्ट से, इन्हें राइट साइडेड मरमर्स कहेंगे ना। तो अगर आपसे कहा जाए राइट साइडेड मरमर्स, तो बताएं राइट साइडेड मरमर कौन सी होंगी, ये ट्राइकस्पिड स्टीनोसिस और रिगर्जिटेशन की, पल्मोनिक वेल्व स्टीनोसिस और रिगर्जिटेशन के जो मरमर्स हैं इन्हें आप राइट साइडेड मरमर्स कहेंगे आप। अगर आपने इन मरमर्स की इंटेंसिटी को एसेंचुएट करना हो, इंक्रीज करना हो, तो ब्लड वॉल्यूम को कम करना होगा, ज़्यादा करना होगा। जब यहाँ से ब्लड वॉल्यूम ज़्यादा गुजरेगा तभी ये मरमर की इंटेंसिटी, इनकी आवाज़ ज़्यादा बुलंद होगी ना। इसी को आप कहेंगे एसेंचुएशन, इसी को कहेंगे इंक्रीज इन इंटेंसिटी ऑफ द राइट साइडेड मरमर्स। तो मुझे ये बताइए अगर आपने राइट साइडेड मरमर्स को आपने एसेंचुएट करना हो, इंटेंसिटी में इंक्रीज करना हो, तो वो ड्यूरिंग इंस्पायरेशन होगा या एक्सपायरेशन होगा। जब ब्लड यहाँ पे ज्यादा आएगा, वही ब्लड यहाँ पे ज्यादा आना कब है, ड्यूरिंग इंस्पायरेशन। आपने पढ़ा वेनस रिटर्न टू द राइट हार्ट विल इंक्रीज, तो इसका मतलब है ड्यूरिंग इंस्पायरेशन राइट साइडेड मरमर्स विल एसेंचुएट। लिख लीजिए आपकी पॉइंट, राइट साइडेड मरमर्स, राइट साइडेड murmurs will accentuate। अच्छा कभी आपने गौर किया जब कार्डियोलॉजिस्ट या कोई प्रॉपर ट्रेन क्वालिफाइड फिजिशियन जब प्रीकॉर्डिंग को ऑस्कल्टेट करता है, स्टेथोस्कोप जब प्रीकॉर्डिंग पे रखते हैं तो पेशेंट को एक कमांड देता है, वो कहते हैं जी लंबा सा गहरा सांस बाहर निकाल के रोक लें। कभी सुना ही आपने कमांड? नहीं तो आज तो सुन ली ना आपने। यानी कि जब भी आपने प्रीकॉर्डिंग को ऑस्कल्टेट करना है तो दो कमांड्स देते हैं, एक कमांड अभी सुन लें, एक कमांड ये कि जी लंबा सा गहरा सांस बाहर निकाल के, सॉरी लंबा सा गहरा सांस अंदर लेके, इंस्पायरेशन, लंबा सा गहरा सांस अंदर लेके रोक लें। देखिए जब लंबा सा गहरा सांस अंदर दिलवा के रुकवाएंगे तो इंस्पायरेशन होगी ना। तो इंस्पायरेशन में वीनस रिटर्न टू द राइट हार्ट क्या होगा, इंक्रीज। और जब वीनस रिटर्न टू द राइट हार्ट इंक्रीज होगा बताएं राइट साइडेड मरमर्स को क्या होगा, उनकी इंटेंसिटी क्या होगी, इंक्रीज। तो अगर जब प्रीकॉर्डिंग को आप ऑस्कल्टेट कर रहे हो और आपको ये कन्फ्यूजन हो रही हो कि ये मरमर राइट हार्ट से आ रही है लेफ्ट हार्ट से आ रही हैं,
तो इनको डिफरेंशिएट करने के लिए फिर आप ये कमांड देते हैं, आप रिकॉर्डिंग को ऑस्कल्टेट कर रहे होते हैं और उस दौरान आप कहते हैं कि पेशेंट से ये लंबा सा गहरा सांस अंदर लेके रोक लें, और अगर लंबा सा गहरा सांस अंदर दिलवाएं तो वीनस रिटर्न टू द राइट हार्ट इंक्रीज करेगा, और उसकी वजह से अगर मर्मर्स की इंटेंसिटी अगर बढ़ जाए तो फिर कौन सी मर्मर्स कहेंगे आप? राइट साइड मर्मर्स। तो राइट साइड मर्मर्स आएंगी कहाँ से? या पल्मोनिक वेल्व से या ट्राइकस्पिड वेल्व से। यानी कि पल्मोनिक वेल्व और ट्राइकस्पिड वेल्व की जो मर्मर्स हैं उनकी इंटेंसिटी को बढ़ाना हो तो ड्यूरिंग इंस्पायरेशन, तो अगर आपसे कहा जाए कि ड्यूरिंग इंस्पायरेशन, ड्यूरिंग ऑस्कल्टेशन ऑफ प्रीकॉर्डियम intensity of murmur has been increased on inspiration, most likely these murmurs will be right sided. पॉइंट क्लियर हो गया? अब उस तरफ चलिए, ड्यूरिंग एक्सपायरेशन क्या होगा? देखिए ड्यूरिंग एक्सपायरेशन आपने पढ़ा वीनस रिटर्न टू द लेफ्ट हार्ट विल इंक्रीज, पढ़ा ना आपने? ड्यूरिंग एक्सपायरेशन वीनस रिटर्न टू द लेफ्ट हार्ट विल इंक्रीज, और जब ड्यूरिंग एक्सपायरेशन लेफ्ट हार्ट, देखिए ये आपका लेफ्ट हार्ट है, ये लेफ्ट वेंट्रिकल है, और ये आपका लेफ्ट एट्रियम, ये लेफ्ट वेंट्रिकल है, ये आपका एओर्टा। अब देखिए जो लेफ्ट साइडेड मर्मर्स है वो कहाँ से ओरिजिनेट करेंगी? या पल्मोनिक वेल्व से या एओर्टिक वेल्व से। अब मुझे बताइए अगर इनकी स्टीनोसिस हो जाए, इनकी अगर स्टीनोसिस हो और जब यहाँ से ज़्यादा ब्लड गुजरेगा तो बताएं वो भी तो मर्मर्स पैदा करेगा ना, और उनकी इंटेंसिटी बढ़ेगी। तो इसका मतलब है लेफ्ट साइडेड मर्मर्स की इंटेंसिटी को अगर आपने इंक्रीज करना हो तो यहाँ से ब्लड ज़्यादा गुजरवाएं आप, और जब यहाँ से ब्लड ज़्यादा गुजरेगा तो लेफ्ट साइडेड मर्मर्स की इंटेंसिटी क्या होगी? एसेंचुएट कर जाएगी। तो मुझे बताइए कि अगर यहाँ से आपने ब्लड ज़्यादा गुजारना हो तो कैसे गुजारेंगे? एक्सपायरेशन, क्योंकि आप जानते हैं ड्यूरिंग एक्सपायरेशन venous return to the left heart will increase, during expiration venous return to the left heart will increase। तो इसका मतलब अगर आपने देख कन्फ्यूजन हो रही है, प्रीकॉर्डिंग को ऑस्कल्टेट करें, कन्फ्यूजन हो रही है कि ये आपके राइट साइड मर्मर्स हैं या लेफ्ट साइड मर्मर्स, तो पेशेंट को एक कमांड देते हैं जी लंबा सा गहरा सांस बाहर निकाल के रोक लें आप। यहाँ पे कमांड क्या दिया आपने? लंबा सा गहरा सांस अंदर लेके रोक लें आप। अब कहें जी लंबा सा गहरा सांस बाहर निकाल के रोक लें। जब लंबा सा गहरा सांस निकलवाएंगे आप, एक्सपायरेशन करवाएंगे, वीनस रिटर्न टू द लेफ्ट हार्ट इंक्रीज करेगा, और जब यहाँ पे ब्लड इंक्रीज, इसका वीनस रिटर्न जब इंक्रीज करेगा तो जब ब्लड ज़्यादा आएगा तो इन मर्मर की इंटेंसिटी क्या हो जाएगी? इंक्रीज। तो इसका मतलब है राइट साइड मर्मर्स एसेंचुएट हुई ड्यूरिंग इंस्पायरेशन, तो बताएं ड्यूरिंग एक्सपायरेशन क्या होगा? लेफ्ट साइडेड मर्मर्स विल एसेंचुएट। अगर आपने लेफ्ट साइडेड मर्मर्स को एसेंचुएट करवाना तो ड्यूरिंग एक्सपायरेशन। ये चीज़ क्लियर हो गया आपको? तो ये आपने अंडरस्टैंड कर लिया। ये था इफेक्ट ऑफ इंस्पायरेशन और एक्सपायरेशन ऑन कार्डिक साइकिल। इफेक्ट ऑफ इंस्पायरेशन एंड एक्सपायरेशन ऑन कार्डिक साइकिल में क्या देखा? इफेक्ट ऑफ एक्सपायरेशन ऑन वीनस रिटर्न ऑफ द राइट हार्ट लेफ्ट हार्ट देखा आपने, एंड डायस्टोलिक वॉल्यूम ऑफ राइट हार्ट लेफ्ट हार्ट पे आपने इफेक्ट अंडरस्टैंड किया। स्प्रेडिंग ऑफ S2 आपने देखा किस में अपीयर होगी, किस में डिसअपीयर होगी। सिंपैथेटिक डिस्चार्ज कहाँ होगा, कहाँ नहीं होगा, कहाँ हार्ट रेट इंक्रीज करे, कहाँ हार्ट रेट डिक्रीज करे, इसको क्या कहेंगे आप? फिजियोलॉजिकल साइनस एरिथमिया कहेंगे। और जब इस फेज में ड्यूरिंग इंस्पायरेशन राइट हार्ट में का वीनस रिटर्न बढ़ेगा तो इसकी मर्मर्स एसेंचुएट करेंगी, और जब आपके लेफ्ट हार्ट का वीनस रिटर्न बढ़ेगा ड्यूरिंग एक्सपायरेशन तो वहाँ की मर्मर्स एसेंचुएट करेंगी। तो ये था आपके पास इफेक्ट ऑफ इंस्पायरेशन एंड एक्सपायरेशन ऑन कार्डिक साइकिल। अब इस बेस से नॉलेज के साथ इंशाल्लाह कल का जो लेक्चर होगा 5 PM पे मेरा लेक्चर स्टार्ट होगा। 5 PM से ऑनवर्ड 9:15 तक इंशाल्लाह का लेक्चर चलेगा मेरा। तो उसमें डिस्कस हम करेंगे ऑल नॉर्मल प्लस एबनॉर्मल हार्ट साउंड्स। कोशिश कीजिएगा कल का लेक्चर मिस ना कीजिए, क्योंकि जो इतनी मेहनत की वो सिर्फ हार्ट साउंड्स को और समझाने के लिए, ठीक है? ताकि कल का आप लेक्चर इसी अंडरस्टैंड। थैंक यू सो मच। कल 2:50 कल डॉक्टर ने कल टाइम अनाउंस कर दिया ना, पहले लेक्चर का टाइम क्या डॉक्टर ने अनाउंस किया? 2:30 टाइम बस जो डॉक्टर ने अनाउंस किया पहला लेक्चर उनका होगा, फिर 5 से ऑनवर्ड 9:15 तक मेरा लेक्चर होगा। थैंक यू सो मच।